मेला है 13-14 को, यानी कि बैसाखी के उस पर्व पे महाकाली माता मंदिर चांजू में मेला होता बहुत ज़बरदस्त। कम से कम इस वक्त ट्रैफिक की क्या बात करूँगा मैं, ट्रैफिक की मेरे ख्याल 700-800 गाड़ियाँ आती जाती रहेंगी इन बिटवीन मेले के दौरान। तो चांजू रोड की इतनी खस्ता हालत है, इतनी बुरी हालत है, गाड़ियाँ जो प्राइवेट आ जा रही हैं बड़ी रिस्क पे जा रही हैं। तो मैंने डीसी महोदय से अभी ज्ञापन दिया, उनसे रिक्वेस्ट की, उन्हें बड़े अदब से उन्होंने हमारा किया कि ठीक है, आपकी डिमांड जो है बिल्कुल जायज़ है और मंदिर के प्रति हम बिल्कुल जागरूक हैं। तो मैं एक्शन को आदेश कर देता हूँ कि ये रोड बिल्कुल ठीक होना चाहिए। तो मैं भी चाहता हूँ कि जैसे मान लो कहीं इतनी ट्रैफिक जाएगी, 500-600 गाड़ी जब जाएंगी तो कहीं मिस हैप ना हो, कहीं एक गाड़ी न किसी जाए, बेचारे कहीं अंजाम जाएंगे, श्रद्धालु सभी जाएंगे। तब हमारी फ़िलहाल तो यही डिमांड है कि उस रोड को पूरे क्यों जैसे तीसा रोड से लेकर नकरोड़ से ऊपर टर्न करता रोड, ये लगभग वहाँ से 30 किलोमीटर पड़ता मंदिर तक, और कठवाड़ तक तो ये रोड लगभग ठीक है, लेकिन कठवाड़ से आगे चांजू का रोड इतना ख़राब है, इतनी दयनीय दशा है कि ये मैं तो समझता हूँ कि जैसे पिटोडी वालों का ये बेशक शायद वहाँ पर आदमी रहते हैं। और पीछे कंगेला पुल गिरा हुआ, उसके एवज में भी हमने इनसे रिक्वेस्ट की, बात थी कि आज तक वो पुल वैसा का वैसा धरा हुआ। मान लो छोटी सी अगर दो की उसमें ध्यान में लाना चाहता हूँ कि कृपया आप भी आइए, 14 तारीख को मेला होता है वहाँ पर, और परमात्मा करे माता रानी आपको सभी को सुख सुविधा दे, और यही मेरी आपसे मंशा जी। धन्यवाद।